वालेकुम नाजरीन सबसे पहले मैं वीडियो के बाबत बता दूं कि इसमें रोशनी का ज़रा मसला हो रहा है बाहर अबर छाया हुआ है और घर के अंदर घर की ही रोशनी है जिसमें के रिकॉर्डिंग बेहतर नहीं होती है लेकिन बाहर आज नहीं से तो है अब लॉकडाउन की वजह से बाज़ार सारे बंद पड़े हैं तो इसलिए नई रोशनी लाई भी नहीं जा सकती है जो रिकॉर्डिंग की होती है लॉकडाउन खुलेगा तो फिर आएगी तो ये किस्सा है हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का जब अल्लाह ताला ने आपको नबूवत से सरफराज किया तो आपने सबसे पहले लोगों में तौहीद की तबलीग की एक अल्लाह को मानने की नसीहत की और बुतों की पूजा छोड़ देने को कहा अब इंसान तो इंसान है वो जिन आदतों का होगर हो चुका होता है उन आदतों को छोड़ने को तैयार नहीं होता है बड़ी मुश्किल से तैयार हो पाता है यही हज़रत इब्राहीम की कौम के साथ हुआ आपने जब देखा कि किसी सूरत से कौमराजी नहीं है बुत परस्ती छोड़ने को तो एक दिन जबकि तमाम शहर के लोग गए हुए थे मेले में और उस दिन बुतों की ख़ास तवाजो होती थी उस तवाजो में यह होता था कि बुतों के आगे खूब खान सजा के रखे जाते थे नेमतों के और सब लोग एक एक फ़र्द चला जाता था शहर से बाहर मेले में चुनाचे सब चले गए हज़रत इब्राहीम सलाम नहीं गए जब सब चले गए तो हज़रत इब्राहीम आसमाम ने क्या किया एक कुल्हाड़ा लिया और बुत खाने गए किसी बुत की नाक तोड़ी किसी के कान तोड़े और जो तोड़ते गए ना वो उसी बुत के सामने रखते गए और सबसे आखिर में जब उनका सारा अपने हिसाब से तिया पांचा जी जिसे कहते हैं उर्दू में एक मिसाल तिया पाचा कर देना जब बुतों का तिया पाचा कर दिया तो कुल्हाड़ा बड़े बुत के पाँव में रख दिया अब जब पाँव वापस आई तो वो तो एक बहुत खलबली मच गई और नमरूद तक शिकायत चली गई नमरूद ने से कहा गया कि यह काम सिर्फ उसका हो सकता है जो बुतों की मुखालफत करता है हमारे देवताओं की मुखालफत करता है और देखो कि वो मेले में गया भी नहीं चुनानचे हज़रत इब्राहीम को तरफ किया गया ने पूछा किसने किया बुतों का तो आपने कहा के ये बड़ा बुत है ना इससे पूछो कुल्हाड़ा तो इसी के पास रखा है नमरूद ने कहा तुम जानते हो कि बुत बोल नहीं सकते हैं हजरत सलाम ने कहा कि हाँ ये बोल भी नहीं सकते हैं ये अपने आगे से मक्खी भी नहीं उड़ा सकते हैं क्योंकि जो खान रखे हुए थे ना उस पर खूब मक्खियाँ आई हुई थी तो फिर ये तुम्हारी जो हाजतें हैं ये कैसे पूरी करते हैं तुम ये बताओ नमरूद ने इस बहस मुबासे के आखिर में सबसे आखिर में जब देखा कि हज़रत इब्राहीम अपने मौक़ से हटने को तैयार नहीं हैं तो कहा कि इनको आग में डाल दो अब आग में कैसे डाला गया तीन महीने तो लकड़ियाँ जमा की गई पहाड़ी पर पहाड़ी के तूल अर्ज़ में एक मंजनीक बनवाई गई ताकि उसमें फेंका जा सके आग में क्योंकि इतने आग में कोई आगे जाने की ज़रूरत नहीं कर सकता था जब लकड़ियाँ जमा हो गई तीन महीने तो फिर उनमें आग लगाई गई, गई। जब आग जल गई खूब अच्छे तरीके से अंगारे अंगारे दहकने लगे तो मंजनीर के गोपन में आपको डाल दिया गया अब गोपन घूम रहा था और हज़रत जब्रैल ने हमी तशरीफ़ ले आए पूछा इब्राहीम मैं तुम्हारी मदद करूं? हज़रत इब्राहीम ने कहा नहीं मेरा अल्लाह काफ़ी है फिर गोपन घूम हज़रत इब्राहि चले गए वापस फिर गोपन घूमता रहा फिर हजरत इब्राहमी तशरीफ़ लाए पूछा इब्राहिम तुम्हारी मदद करूं कह दिया नहीं मेरे लिए मेरा अल्लाह काफ़ी है तीसरी मरतबा में हज़रत इब्राहिम सलाम के पास जब हज़रत जब्राहम तशरीफ़ लाए तो अपने साथ एक कुर्ता लेकर आए और वो पहना दिया और चले गए अब आग में फेंक दिया गया और नमरूद ने आग में डालने से पहले हज़रत इब्राहिम को अपने लिए एक महल बनवाया था बहुत ऊँचा और उस महल पर जाके वो बैठ गया था देखने के लिए कि हज़रत इब्राहिम का हश्र क्या होता है जब नमरूद ने अपने महल से झांका तो उसने देखा कि आग तो गुलो गुलजार बन गई है और हज़रत इब्राहिम आराम से आराम से बैठे हुए हैं अब वो बेचैन हो गया कि इसके ऊपर तो आग ने भी असर नहीं किया अल्लाह ताला ने आग को गुल गुलजार बना दिया आपके लिए तब नमरूद ने कहा कि अब इनको मुल्क बदर कर दो अब आप उस वक्त आपकी शादी हो गई थी बीबी सारा से अब आप चले बीबी सारा को लेकर रास्ते में एक जगह ऐसी थी एक मुल्क ऐसा था जिसका बादशाह उन लोगों को कत्ल करवा देता था जिनकी बीवियां साथ में होती थी और बीवियों को अपने तसरफ में ले लेता था अब हज़रत इब्राहिम ने कहा बीबी सारा से कि देखो अब तलब किया बीबी सारा को भी उसने बादशाह ने हज़रत इब्राहिम ने बीबी सारा से कहा कि देखो तुम मुझे शोहर नहीं बताना बल्कि अपना भाई बताना तो भाइयों को छोड़ देता था भाई साथ में होते थे बाप भाई और अगर शोहर होते थे उन्हें कत्ल करवा देता था तो हज़रत इब्राहिम क्योंकि खालाजात भाई भी तो थे ना आप बीबी सारा के तो कहा कि देखो मत बताना कि मैं शौहर हूँ भाई बताना अब चली गई बीबी सारा महल में और परवरदिगार आलम ने एजाज़ दिखाया हज़रत इब्राहिम को कि पर्दे हट गए आपकी आँखों के सामने से और बादशाह के कमरे में जो मंज़र था वो आपके सामने उसकी मूवी चलने लगी वहाँ बीबी सारा भी थी और बादशाह भी था अब बादशाह ने बीबी सारा की तरफ हाथ बढ़ाया और बीबी हम इससे पहले कि वो हाथ बीबी सारा तक आता वो लकड़ी बन गया बादशाह ने कहा कि बीबी सारा से कि तुम अपने खुदा से कहो मेरा हाथ ठीक कर दे तो मैं तुमको रिहा कर दूंगा बीबी सारा ने अल्लाह से दुआ की तो हाथ ठीक हो गया उसका फिर उसने हाथ बढ़ाया फिर हाथ लकड़ी का बन गया उसने कहा कि तुम अपने खुदा से दुआ करो कि मेरा हाथ ठीक हो जाए फिर मैं तुमको तंग नहीं करूँगा बीबी सारा ने अल्लाह ताला से दुआ की उसका हाथ ठीक हो गया लेकिन चूंकि वह शैतानत पे आमादा था फिर उसने हाथ बढ़ाया फिर लकड़ी का हो गया हाथ उसने कहा कि अब मैं तुमको रिहा कर दूंगा तुम अपने खुदा से कहो कि मेरा हाथ ठीक कर दे जब हाथ ठीक हुआ तो उसने अपने ग़ुलामों को आवाज़ दी और कहा कि इसको ले जाओ ये मखलूक कोई और है और साथ में अपनी बेटी बीबी हाजरा को जो उस वक्त बीस बरस की थी कहा कि इसको हाजरा को भी साथ में दे दो बीबी हाजरा का नाम मेरे जहन से इस वक्त निकल गया है मैं हाजरा तो वो कहलाई थी मुहाजिर होने की बिना पर हिजरत की थी ना उन्होंने वरना नाम उनका कोई दूसरा था गलत यह कि जब बीबी हाजरा आई तो वो बीस बरस की थी आपके पास आप पहुँचे बीबी सारा के पास बीबी हाजरा को लेकर और बीबी सारा से कहा कि देखो मैं जवान लड़की को बग़ैर निकाह के तो नहीं रख सकता हूँ इसलिए मैं निकाह कर लेता हूँ बीबी सारा को ये बात बिल्कुल अच्छी नहीं लगी लेकिन उन्होंने खामोशी इख्तियार की चूँकि बीबी सारा से अभी तक औलाद नहीं थी हज़रत इब्राहिम को के लिए तो अब साल गुजरा तो जनाब अलैहिस्सलाम बीबी हाजरा से तवल्लुद हुए इस चीज़ ने बीबी सारा को भड़का दिया और उन्होंने कहा कि अब मैं बर्दाश्त नहीं कर सकती हूँ इब्राहीम तुम इनको कहीं छोड़ आओ मेरी बर्दाश्त से बाहर है कि मैं इनको देखूं। तब हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने नामूद को लिया और बीबी हाजरा को लिया और जाके मक्का की बे आबोगया वी में छोड़ दिया एक चादर दरख्त पे बांधी, एक खजूर की छागल एक खजूर की वो ले ली थी थैली और एक पानी की छागल मशकीजा जिसे कहते हैं वो ले लिया था और छोड़ के चले जब छोड़ के चले नामूद को और बीबी हाजरा को तो बीबी हाजरा पीछे दौड़ती हुई आई हज़रत इब्राहिम के लेकिन हज़रत इब्राहीम ने पीछे मुड़ के नहीं देखा आप बहुत दिल गिरफ्ता थे एक तो औलाद दी थी ख़ुदा ने उस पर से छोड़ना पड़ गया आपने हज़रत बीबी हाजरा को जवाब नहीं दिया ना पीछे पलट के देखा जब बीबी हाजरा वो आगे जाते रहे और बीबी हाजरा पीछे भागती रही बिल आखिर एक जगह ठहर कर कहने लगी ठीक है इब्राहिम असलम मैं समझ गई तुम खुदा के सहारे हमको छोड़ के जा रहे हो फिर वो बच्चे के पास लौट आई जब उन्होंने महसूस किया कि बीबी हाजरा वापस लौट गई हैं तो आप चूँकि दिल गिरफ्तार हो रहे थे आपने वहीं खड़े खड़े दुआ की कि परवरदिगार आलम मैंने अपनी औलाद को यहाँ ला के बसाया है लोगों के दिलों को यहाँ मायल कर दे ताकि वो इनका सहारा बन जाए और फिर हज़रत इब्राहीम वापस चले गए यहाँ से बीबी हाजरा का इम्तहान शुरू हुआ कि पानी भी एक वक्त में खर्च हो गया खजूरें भी एक वक्त में खर्च हो गईं और आप सफ़ा व मरवा के दरमियान सात मरतबा आपने दौड़ते हुए चक्कर लगाए कि कहीं पानी मिल जाए मासूम के लिए आपका दूध भी खुद खुश्क हो गया था क्योंकि आपको ख़ुद भी खाने पीने को नहीं मिल रहा था ऐसे में हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम एड़ियाँ रगड़ रहे थे भूख से प्यास से कि अचानक परवरदिगार आलम ने हज़रत अमी को भेज दिया जिन्होंने आपके एड़ियों की जगह से चश्मा जारी कर दिया वो चश्मा आब जमज़म हज़ारों साल से है आज भी है और उसका पानी कभी ख़त्म नहीं होता है लाखों लोग उससे फैज़ होते हैं लेकिन आज तक वो पानी फिर जूँ का तू बराबर हो जाता है जितना ख़र्च होता है वो सब बराबर हो जाता है ये अल्लाह के उन नेक बंदों की कहानी है जिन्होंने के अपने तमाम ज़िंदगी अल्लाह के राह में वक्फ़ की अल्लाह ताला को हज़रत बीबी हाजरा की ये सई जिसे सई कहते हैं आ, सफा व मरवा के दरमियान जो आप दौड़ती भागती हुई बच्चे के लिए पानी की तलाश में गई हज का लाजिम रुकन बना दिया और पर दिगार आलम ने हज़रत इब्राहीम की दुआ कबूल की कि लोगों के दिलों को माइल किया एक कबीला हम वहाँ से गुज़र रहा था जब उसने देखा कि परिंदे हैं एक जगह पे तो वो वहाँ आ गया और पानी के लिए हज़रत बीबी हाजरा से रजू किया बीबी हाजरा ने उन्हें इस्तेमाल की इजाज़त दी लेकिन मिल्कियत अपने पास रखी फिर वही उसी कबीले की के लोग जब आगे चला मामला तो उसी कबीले की लड़की से हज़रत इस्मा सलाम की शादी हुई लेकिन वो शादी पहली शादी आपको रास नहीं आई क्योंकि आपकी जोज़ा जो थी वो पसंद नहीं आई थी हज़रत इब्राहीम को किसी वजह से वजह ये थी कि जब हज़रत इब्राहीम आए उस वक्त हज़रत इसमाई अमाम की जोजा ने हज़रत इस्माईल स... इब्राहिम को देखा नहीं था जब हज़रत इब्राहीम दरवाज़े पर आए तो आ, उस जोजा ने हज़रत इसमाई सलाम की बुराइयाँ शुरू कर दी जब हज़रत इसमाईल सलाम लौट के आए तो हज़रत इब्राहिम ने कहा बेटा अपनी चौखट बदल ले यानी बीवी को बदल लो तो ये देखिए कि शोहर की बुरायाँ शोहर के पीछे करने वाली औरत कितनी नापसंदीदा हो सकती है अल्लाह ताला को कि हज़रत इब्राहिम सलाम ने कहा चौखट बदल ले फिर हज़रत इस्माइल ने दूसरी शादी की थी उनको छोड़कर जो कि बहुत मुबारक साबित हुई हज़रत इब्राहिम सलाम हज़रत बीबी हाजरा और अपने हजरत फ़र्जंदरत सलाम के पास महीने में एक दफ़ा चक्कर लगाते थे यहाँ तक कि हज़रत इस्माइल सलाम बारह साल के हुए उस वक्त हज़रत इब्राहीम ने हज़रत इसमाई सलाम से अपना ख्वाब बयान किया कि मैं तुमको राह खुदा में कुर्बान कर रहा हूँ मैंने देखा है अब जवाब सुनिए हज़रत इस्माईल आम का ये एक एक नुकता हकमत का है हजरत इसमा सलाम फरमाते हैं बाबा जान आप तो रातों को सोते भी बहुत कम हैं और उस पर जब आपने ये ख्वाब देखा है तो यकीनन सच्चा है आप अपने ख्वाब को पूरा कीजिए मैं हाजिर हूँ देखिए बेटा भी नबी था बाप भी नबी था मगर देखिए इताद देखिए कि अपने रिश्ते को ना बाप ने तरजीह दी ना बेटे ने तरजीह दी खुदा की मर्ज़ी को तरजीह दी ये फ़लसफ़ा हमको ख़ुदा की जानब ग फ़िक्र की दावत देता है और यहाँ से हज़रत इसमाईल आम की कुर्बानी का तस्करा होता है कि किस तरह से आपने अपने बाबा जान से कहा कि मेरी आँखों पे पट्टी बांध दीजिए ताकि मैं आपको देख ना सकूं और हज़रत इब्राहिम आसमाम ने अपने वादे को पूरा किया लेकिन परवरदिगार आलम ने उनकी जगह भेड़ भेज दी और ये किस्सा बहुत ख़ूबसूरत है अल्लाह ताला का यहाँ पे मैं तमाम करती हूँ वाखिर उदावाना अलहमद रबालमीन वसला वसलाम खैर मुसलिन अपने मेज़बान को इजाज़त दीजिए खुदा हाफिज व